ये रहा अपना जिप्सम वर्क जो कि फाइनल हो गया था। तो इलेक्ट्रिशियन सीलिंग कट कर दिया था थोड़ा 4 जगह पे, तो उसी को क्लोज़ करना था। ये पूरा फाइनल लुक देख सकते हैं, ये हाल का है। ये डबल हाइट का झूमर है एंड ये WPVC ये साइड में देख सकते हैं। ये बालकनी का फ्लोटेड पैनल है। ये हाल का डेकोरेशन देख सकते हैं, कुछ इस तरह का है। ये मास्टर बेडरूम का डिज़ाइन है, ये देख सकते हैं। MBR कपबोर्ड सीलिंग पूरा इलेक्ट्रिशियन का डिज़ाइन। तो हैदराबाद में किधर भी फॉल सीलिंग का वर्क है तो मेरे को कांटेक्ट करें। थैंक यू।